अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे, सारे से होंगे। आप देख रहे हैं मैट फ्यूज़, जिससे कि आप देख सकते हैं कि ये 3 वॉशिंग मशीनें हैं। डोमिस की है, आईएस की है, ठीक है, और एक है कैनवुड की। आज हम इन तीनों वॉशिंग मशीनों में आपको बताएंगे इसका फ्यूज़ किधर लगा होता है, लगा भी होता है कि नहीं लगा होता है इनके अंदर फ्यूज़, कि जिसकी वजह से वॉशिंग मशीन नहीं चलती, करंट नहीं क्रॉस करती। इन तीनों को आज हम खोल के आपको चेक कराएंगे। इसकी बैक साइड पे इसके अंदर फ्यूज़ लगा होता है कि नहीं लगा होता है इन तीनों मॉडलों में। चलें वीडियो। अब हम इन तीनों की बैक साइड, इसकी पहले सबसे पहले हम इसकी बैक साइड खोलेंगे। ये इसकी बैक साइड खुल गई। अब दूसरी मशीन भी खोल दें साथ ही। अब तीसरी मशीन की भी खोल लें। अभी आप देख सकते हैं कि हमने तीनों वॉशिंग मशीनों की बैक साइड हमने खोल ली है, जिसमें भी ये कैनवुड की भी, हायर की भी और डोमिस की भी, हमने तीनों की ये बैक साइड खोल ली है। अब हम आपको बताते हैं कि इन तीनों के अंदर कोई फ्यूज़ होता भी है कि नहीं होता इन मॉडलों के अंदर। अगर होता है तो अगर कहाँ पे होता है ये भी आपको बताते हैं। अगर वो फ्यूज़ ख़राब हो जाए तो आप बाज़ार से इजीली लेके उसी एम्पेयर का आप चेंज कर सकते हैं। अब हम आपको बताते हैं फ्यूज़ कहाँ लगा होता है। ज़्यादातर जो सा होता है, अब हम आ गया कैनवुड के अंदर। कैनवुड में यहाँ पे ये स्पिनर का कैपेसिटर है, ये ड्राई का, ये वॉशिंग का कैपेसिटर है, ये स्पिनर का कैपेसिटर है। फर्स्ट ऑफ ऑल दूसरे नंबर पे ये फ्यूज़ लग रहा है, इसे खोल के चेक कर लेते हैं अगर ये फ्यूज़ है कि क्या है। मुझे नहीं लगता कि ये फ्यूज़ है। अब ये है, यहाँ से इसको खोल के चेक करते हैं टेस्टर की मदद से कि इसके अंदर फ्यूज़ है कि क्या है। जो अगर फ्यूज़ होगा तो इसके अंदर ही होगा। नहीं गाइस, कोई फ्यूज़ नहीं है, बस इसको ये मेन तारें हैं इस तरह की इन्होंने कवर की हुई हैं। ये कैनवुड की है मशीन, ठीक है, इसके अंदर भी फ्यूज़ नहीं है। अगली मशीन पे आ जाते हैं हम। ये हम आ गए डोमिस की तरफ। उसके तरफ वायर में हम चेक कर लेते हैं वायर में कहाँ पे होता है फिर। ये हमें इसकी ये तोड़नी पड़ेगी, कौन सी टाई लगी हुई है। ये टाई हम खोलेंगे, फिर वायर सारी इधर को आ जाएगी। अब ये पैकिंग के अंदर है सारा कुछ। अब चेक कर लेते हैं इसके अंदर भी है कि नहीं है। ये हायर की वॉशिंग मशीन है, इसके अंदर भी देखते हैं है कि नहीं फ्यूज़, क्योंकि कैनवुड में से तो नहीं निकला होता है तो यहाँ पर ही होता है, नहीं होता तो नहीं होता। ये देखें गाइस, ये है फ्यूज़, ये देख रहे हैं आप। हायर के मॉडल में इन्होंने फ्यूज़ लगाया हुआ है, ये फ्यूज़ है। इसको खोल के आपको चेक करवाते हैं। इसको ऐसे घुमाएंगे, ये देखें गाइस, ये है फ्यूज़ छोटा सा। इन वॉशिंग मशीन के अंदर ये होता है फ्यूज़, और ये तकरीबन होता है ये 5 एम्पेयर का फ्यूज़ है। जैसे कि आप देख रहे हैं ये 5 एम्पेयर का फ्यूज़ लगा हुआ है इसके अंदर, और ये सिर्फ इसके अंदर लगा होता है। अगर आपका कोई वॉशिंग मशीन अगर ना चले, करंट ना क्रॉस करे, सबसे पहले इसका फ्यूज़ खोल के चेक करें। फ्यूज़ अगर ये उड़ा हुआ है, अगर ये फ्यूज़ उड़ा हुआ है तो इसको चेंज कर लें आप। ये फ्यूज़ इसके अंदर लगा हुआ है हायर के अंदर, और कैनवुड के अंदर तो कोई फ्यूज़ नहीं लगा हुआ। इसी तरह फिर आप इसको आराम स्पून से ऐसे घुमा के इसको आप बंद कर दें। ये होती है, अब ये हमने चेक कर लिया, इसके अंदर हमारा फ्यूज़ निकला है। अब हम चलते हैं डोमिस की तरफ। डोमिस में देखते हैं कि उसमें फ्यूज़ लगा हुआ है कि नहीं लगा हुआ।
अब हम आ गए डोनट्स की तरफ। डोनट्स की पहले ही हमने सारी तारें खोली नहीं है। अब देखें डोनट्स में भी फ्यूज़ लगा हुआ है। ये कैपेसिटर लगा हुआ है उसको, स्पिनर को 4.5 UF का। इसको भी गाइस देखें, ये देखें फ्यूज़ लगा हुआ है इसको भी। ये रहा फ्यूज़। डोनट्स को कितने एम्पेयर का फ्यूज़ लगा होता है ये भी हम आपको बताते हैं। ये भी 5 एम्पेयर का लगा हुआ है। ये देखें आपके सामने 5 एम्पेयर का फ्यूज़ लगा हुआ है डोनट्स को भी। तो हमेशा अगर आपकी वॉशिंग मशीन ना चले, अगर करंट आगे क्रॉस ना करे, तो सबसे पहले आप इस ये फ्यूज़ को चेक करें। अगर ये फ्यूज़ आपका वर्क कर उड़ा हुआ है, बीच में आप ये पतरी देख रहे हैं तार से जो इसके अंदर डली हुई है, अगर ये तार बिल्कुल ठीक है ऐसे, तो आपका फ्यूज़ बिल्कुल ठीक है। अगर आपका फ्यूज़ जला हुआ है तो यहाँ से ये बीच में से लाइन ये कटी हुई होगी इसकी, जो इसके अंदर तार है, ठीक है। तो आपने फिर ये फ्यूज़ चेंज करना है तो आपकी वॉशिंग मशीन चल पड़ेगी। तो फ्यूज़ आपको हम बता दिया आपको तीनों वॉशिंग मशीनों का कि फ्यूज़ किधर होता है। आपने इसी तरह इसका फ्यूज़ आराम से ऐसे आराम से चूड़ी इसको लगी होती है, वैसे ही आपने कस देना। और ये फ्यूज़ हैं तीनों वॉशिंग मशीन। तो गाइस आज आपने देखा कि इस वीडियो में मैंने आपको बताया है कि डोनट्स का फ्यूज़, इसमें फ्यूज़ लगा होता है और कहाँ होता है ये भी आपको बताया मैंने। हायर में भी फ्यूज़ लगा होता है, ये भी हमने आपको बताया कि हायर का फ्यूज़ कहाँ लगा होता है और इसे आप खुद कैसे चेंज कर सकते हैं जिसकी वजह से वॉशिंग मशीन का करंट क्रॉस ना करे। अगर फ्यूज़ निकल जाएगा तो वॉशिंग मशीन बिल्कुल भी नहीं रन करेगी, ना स्पिनर ना कुछ। अब आए कैन मोड की तरफ। कैन मोड में कोई ऐसा सीन नहीं है, कोई फ्यूज़ नहीं है, कोई कुछ नहीं है। इसको डायरेक्ट तार मिली हुई। अगर इसमें कोई मसला होता है वॉशिंग मशीन का, मोटर का या किसी भी चीज़ का, तो आपकी वॉशिंग मशीन या कोई ऐसी मोटर वगैरह यही आपकी ख़राब होगी अगर मोटरें वगैरह नहीं चल रही तो। फायर सबसे अच्छी है और डोन बहुत अच्छी है क्योंकि इन्होंने प्रोटेक्शन बहुत अच्छी रखी हुई है वॉशिंग मशीन की, कि फ्यूज़ भी रखे हुए हैं। अगर मोटर शार्टनेस वगैरह हो, कुछ भी हो, तो फ्यूज़ उड़ता है सबसे पहले। अगर आपका टाइमर वगैरह या फिर 1 वे 2 वे स्विच वगैरह अगर आपका ख़राब होता है तो इसमें में भी आपने फ्यूज़ वगैरह रखा हुआ है, अगर शॉर्ट हो तो खुद ही फ्यूज़ उड़ जाएगा। हायर का भी और डोनट्स का भी। और कैन मोड में ऐसा कुछ नहीं है। इस वीडियो को बनाने का मकसद ये था कि आपको मैं बता सकूं कि वॉशिंग मशीन में फ्यूज़ कहाँ लगे होते हैं और कितने एम्पेयर के लगे होते हैं, अगर इनका काम क्या होता है। अगर फ्यूज़ उड़ जाए तो वॉशिंग मशीन रन नहीं करती, अगर फ्यूज़ बिल्कुल ठीक हो तो वॉशिंग मशीन रन कर रही होगी। अगर आपका फ्यूज़ भी सही है और वॉशिंग मशीन बिल्कुल रन नहीं कर रही तो वो आप मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताएं इस वीडियो में, ताकि मैं उस वक्त भी आपको एक वीडियो बना के आपको बताऊं कि क्यों नहीं रन कर रही अगर आपका फ्यूज़ भी सब कुछ ठीक है तो। तब तक के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अगर आप मैट फ्यूज़ के ऊपर नए हैं तो आप मेरे चैनल पे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।